भारत ने बनाया ऐसा मिसाइल, देखकर चीन और पाकिस्तान की हालत हो गई टाइट दोस्तों। चीन अपनी ताकत के दम पर पूरी दुनिया में राज करना चाहता है, इसीलिए वह लगातार अपनी ताकत बढ़ा रहा है और इसमें साथ देने वाला कोई और देश नहीं बल्कि भारत का पड़ोसी देश पाकिस्तान है। पाकिस्तान को चीन अपने इशारों पर ना चाहता है, वह जो कहता है पाकिस्तान वही करता है। चीन यह चाहता है कि अगर किसी देश को नीचे लाना है तो उसके पड़ोसी देश को जासूस बना लो। चीन पूरी दुनिया में रक्षा क्षेत्र में खर्च के मामले में दूसरे नंबर पर है। प्रधानमंत्री मोदी ने शुरू से ही चीन को अपने निशाने पर रखा है। वह जानते हैं कि पाकिस्तान जैसे भिखारी देशों की कोई औकात नहीं है, उसे जब चाहे तब भारत बर्बाद कर देगा। लेकिन चीन एक शक्तिशाली देश है और वह भारत के लिए चुनौती भी है, इसलिए भारत को अपनी आत्मनिर्भरता पर काम करने की जरूरत है। और यही कारण है कि मोदी सरकार के आते ही इसरो से लेकर DRDO तक के वैज्ञानिक ने तेजी से काम करना शुरू कर दिया है। वो हर समय नए नए रक्षा उपकरण बनाकर भारत की शान और ताकत बढ़ा रहे हैं। भारतीय वैज्ञानिक जमीन से अंतरिक्ष तक पूरी दुनिया को अपनी ताकत का पराक्रम दिखा रहे हैं। इसरो ने ऐसे ऐसे सैटेलाइट लॉन्च किए हैं जो भारत के रक्षा क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। भारत की ताकत को देखकर चीन भी डर चुका है। भारत ये अच्छे से जानता है कि चीन से युद्ध की स्थिति में उसे किन किन चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा और उन चुनौतियों को ध्यान में रखकर उसने अपनी तैयारी भी कर रखी है। गलवान झड़प के बाद भारत को यह स्पष्ट हो गया है कि दुश्मन देश चीन का इलाज करना बेहद जरूरी हो गया है, क्योंकि अगर इसका इलाज नहीं किया गया तो यह भारत के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। प्रधानमंत्री मोदी इस मामले में बेहद सतर्क हैं और वो लगातार भारत के सैन्य ताकत बढ़ा रहे हैं। हथियारों से लेकर सैन्य प्रशिक्षण, सैटेलाइट, विदेश नीति, सभी दिशा में जोर शोर से काम हो रहा है। आज पूरी दुनिया में प्रधानमंत्री मोदी ने ऐसा गठबंधन बना लिया है। सभी देश भारत से जुड़कर अपने आप को धन्य समझते हैं। हर देश चाहता है कि भारत उसका मित्र बने। कुछ दिन पहले कार्ड देशों के मीटिंग में दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश अमेरिका के राष्ट्रपति ने पूरे विश्व को यह कहकर चौंका दिया कि अमेरिका पूरे विश्व में भारत के साथ सबसे मजबूत संबंध बनाना चाहेगा।